आपने अक्सर देखा होगा कि जब आप बाईसाइकिल के रेक पर टाइटली हाथ रखते हैं या टाइटली उसे पकड़ लेते हैं तो वो रिंगिंग यानी वो जो आवाज़ है वो प्रोड्यूस करना स्टॉप कर देता है या फिर बहुत ज़्यादा कम कर देता है। तो इसकी क्या वजह है? जैसे कि आपको पता है कि साउंड वाइब्रेशन से ही प्रोड्यूस होती है और अगर हम उसे टाइटली पकड़ेंगे तो उसकी वाइब्रेशन को हम कम करेंगे, नियरली स्टॉप करेंगे और उस वाइब्रेशन के स्टॉप होने की वजह से ही जो रिंगिंग साउंड है बेल की वो भी स्टॉप हो जाती है।